हेलो दोस्तों, नमस्कार। टेक्निकल स्टार यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। मैं आज आपको ऑटोमेटिक आयरन रिपेयर के बारे में बताऊंगा कि इसको कैसे रिपेयर करते हैं और इसमें क्या कमी थी जिसके कारण ये नहीं चल रहा है, हम सभी को चेक करेंगे। मैंने इस आयरन को, जितने भी ये पेच लगे हुए थे, मैंने इसको खोल कर निकाल लिया है बाहर। आप इतना काम तो आप भी कर सकते हैं। अब मैं इसको हर हीटिंग एलिमेंट और इस थर्मोस्टेट को चेक करूँगा कि ये ख़राब है या सही है। अगर थर्मोस्टेट ख़राब है अगर थर्मोस्टेट ख़राब है तो अपना हीटिंग एलिमेंट सही होगा, कोयल सही होगी। और अगर कोयल ख़राब है तो अपना थर्मोस्टेट सही होगा। और अगर दोनों सही हैं तो फिर इस केबल में ही खराबी थी। इसलिए मैं अब सीरीज़ बोर्ड के द्वारा इसको चेक करूँगा कि इन दोनों में से दोनों सही है या एक सही है या एक ख़राब है। देखिएगा, मैं सीरीज़ बोर्ड को ऑन कर रहा हूँ। सीरीज़ बोर्ड चालू है। अब मैं हीटिंग एलिमेंट के एक सिरे पे और दूसरे सिरे पे दोनों तारों को टच करूँगा। अगर बल्ब प्रकाशित हो गया, जल गया, तो ये अपनी हीटिंग एलिमेंट सही है, वरना ये ख़राब है। देखिएगा, मैं दोनों सिरों पर लगा रहा हूँ। ये सीरीज़ बोर्ड का बल्ब जल गया है। देखिएगा, आप जल रहा है। इससे ये होता है कि ये अपनी हीटिंग एलिमेंट है, ये कोयल है, ये सही है। और अब मैं थर्मोस्टेट पर लगाऊंगा सीरीज़ बोर्ड का। अगर ये बल्ब जल गया तो ये अपनी थर्मोस्टेट भी सही है। देखिएगा, सीरीज़ बोर्ड में बल्ब जल रहा है। इससे ये पता चलता है कि ये दोनों ठीक है। अब हम इसमें जो केबल लगी हुई थी उसको हम चेक करेंगे कि केबल में खराबी है या नहीं। देखिएगा, ये केबल है, केबल के दोनों सिरे हैं। अब इनको मैं चेक करूँगा एक एक सिरे पे लगा के कि अपना सीरीज़ बोर्ड का बल्ब चलता है या नहीं। अगर यह प्रकाशित हो गया, जल गया, तो ये केबल ठीक है, वरना ये केबल ही ख़राब है। रेड पे लगाऊंगा, रेड वायर पे। इधर रेड वायर पे लगा रहा हूँ। देखिएगा, ये नहीं जल रही है। ब्लैक पे लगा के देखते हैं। अब ब्लैक पे जल रहा है अपना सीरीज़ बोर्ड का बल्ब, और रेड कलर पे नहीं जल रहा है। इससे ये होता है कि अपनी जो आयरन फ्रेश है, इसमें थर्मोस्टेट और कोयल ठीक है, और अपनी ये केबल ही ख़राब है। इतनी सी चीज़ के लिए हम इसको मिस्त्री के पास दे आते हैं। हम खुद भी चेक कर सकते हैं। और अगले जो मैं मेरा वीडियो आएगा उसमें आपको इस सीरीज़ बोर्ड के बारे में बताऊंगा, बनाना कैसे बनाते हैं। इससे आप कंटिन्यूटी पता लगा सकते हैं, इससे कंटिन्यूटी चेक होती है। जैसा कि आपको पता है, ये अपनी केबल ही ख़राब थी, तो इसके बाद में ये केबल लगाऊंगा। इसको हटाकर ये नई वाली केबल लगा दूंगा। पहले मैं आपको चेक करा के बता रहा हूँ कि ये आयरन ठीक है या नहीं, अपनी केबल ही ख़राब थी। देखिएगा, ये बोर्ड है, बोर्ड में से ये पिन मैंने लगा रखी है, सीरीज़ बोर्ड में से निकाल के इसमें हाथों में ले लिए। यहाँ से सीरीज़ बोर्ड अपना अलग है। अब जैसे मैं इस आयरन पे दोनों सिरों पे लगाऊंगा, अपना इंडिकेटर बल्ब जलना चाहिए। अगर ये नहीं जला तो फ्रेश ख़राब है, फिर और इसमें और ही कुछ खराबी है। और अगर जल गया तो ये फ्रेश सही है। देखिएगा, ये अपना जल रहा है, इंडिकेटर चल रहा है, इसलिए अपनी ये फ्रेश सही है। अपना वायर ही ख़राब था। मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय हिंद।